अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। हाँ, जैसे आप सबको पता है कि मेरी तबीयत ख़राब है और मुझे बहुत ज़्यादा चेस्ट इन्फेक्शन है, यानी गला जो है मेरा बहुत ज़्यादा ख़राब है, सख्त खांसी है। तो इसके लिए मैं आज आपके साथ बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ कि जब भी आपको खांसी हो या चेस्ट इन्फेक्शन हो तो ये इसके लिए बहुत ही आजमूदा यानी नुस्खा है, टोटका है, जो भी आप कह लें। तो ये इसके लिए हमने लिया, ये आधा किलो का दूध है तकरीबन। ये है खुश्क धनिया, यानी साबित जो होता है, और ये 1 चम्मच चीनी हस्बे जायका। ये चाय का हमने पैन लिया है, इसमें हम डाल देंगे दूध। फिर ये इसमें डाल रही हूँ मैं हस्बे जायका चीनी, यानी 1 चम्मच। अगर आप इस चीनी नहीं डालना चाहते तो आप शहद भी डाल सकते हैं, इसकी जगह शहद भी बहुत बेस्ट है, लेकिन मेरे पास अभी शहद नहीं है तो इसलिए मैं इसमें शुगर ऐड कर रही हूँ। आप इसकी जगह इसमें शहद भी ऐड कर सकते हैं। और अब इसमें ऐड कर रहे हैं ये सूखा धनिया, साबित ही इसमें डालेंगे। ये तकरीबन 2.5 चम्मच है, इसमें मैं ये 2.5 चम्मच जो है वो मैंने खुश्क धनिया डाल दिया है। अब इसको गैस पे रख देते हैं। गैस मैंने ऑन कर लिया है, चूल्हा मैंने ऑन कर लिया है। अब इसके ऊपर मैं पहले रख दूँगी ढकना, इसको हमने अभी बॉयल करना है। ये देखें, ये बॉयल होने लग गया है। अब हमने इसको खूब बॉयल करना है, यानी हमने इसको बॉयल बहुत ज़्यादा देना है। तो इसलिए इसमें बार बार हमने ये चमचा हिलाना है, ताकि जो धनिया हमने डाला है इसका सारा रस जो है, इसका जो भी जायका है वो सारा दूध में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। इसकी तासीर बहुत गर्म होती है, तो आप बहुत ज़्यादा भी यानी गर्मियों में बार बार ना पिए, लेकिन ये खांसी के लिए जो है ये बेस्ट है। इंशाल्लाह मैं जो नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँगी कोई भी, तो उसमें मैं आपको बताऊँगी कि इसका मुझे, क्योंकि मैंने सुना है, मैं पहली बार इसको बना रही हूँ, मैंने 1-2 बंदों से इसके बारे में सुना, तो मैंने कहा चलो मैं ट्राई कर लेती हूँ, क्योंकि दवाई पीना जो है मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। इसका जायका बहुत गंदा होता है, ये जो सिरप वगैरह होते हैं खांसी के। तो मैंने कहा चलो कि इसका जायका जो है वो कम से कम दवाई से तो बेटर होगा, इसी को ट्राई भी कर लेती हूँ। तो फिर मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताऊँगी कि इसका फ़र्क पड़ा भी, या लोग ऐसे ही कहते हैं। इंशाल्लाह अव्वल तो दुआ है कि इसका फ़र्क पड़ जाए मुझे, और जो मेरी खांसी है वो ठीक हो जाए। तकरीबन 3 मिनट हो गए हैं बॉयल करते हुए, 3.5 मिनट, लेकिन अभी इसको मज़ीद 3 से 4 मिनट हमने बॉयल करना है। मज़ीद 4 से 5 मिनट हो गए हैं इसको बॉयल होते हुए, यानी टोटल जो है इसको 7 से 8 मिनट हुए हैं। तो बस मेरे ख्याल में इतना काफ़ी है, गैस बंद कर लेते हैं। इसको मैंने चूल्हे पे से उतार लिया है, अब थोड़ा हम इसको ठंडा कर लेते हैं। फिर मैंने लिए हैं ये 2 ग्लासेस, साथ में ये छलनी भी हम इसमें छान के डालेंगे। तो हमने इसको बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं करना, लेकिन इतना नीम गर्म हो कि हम इसको पी सकें, यानी हमारा मुंह ना जले, तो हमने इसको थोड़ा गर्म ही पीना है। तो अब इस तरह हम इसको पहले ठंडा कर लेते हैं। इसको मैंने पंखे के नीचे ठंडा कर लिया है जल्दी से, क्योंकि वैसे भी आजकल टेम्परेचर जो है वो गर्म है, तो इस वजह से मैंने जल्दी से इसको पंखे के नीचे ही
ठंडा कर लिया है। इस तरह हम आप इसको छान लेंगे ग्लासेस में। ये देखें दूध बिल्कुल रेडी है। अब जल्दी से मैं इसको अब भी पियेंगे, क्योंकि मैंने कहा मैं नहीं पी रही और मैं भी एक गिलास पीऊँगी। फ्रेंच फ्राइज़ का रिव्यू मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगी, नेक्स्ट वीडियो में दूँगी कि इसका कितना असर था।